हेलो गाइस, तो क्या आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही है कि आप पिछले 5-6 दिनों से जब भी वीडियो अपलोड कर रहे हैं यूट्यूब पे तो आपके वीडियोस में साउंड नहीं आ रहा है, जो आपने वॉइस ओवर किया है वो नहीं आ रहा है प्रीव्यू के टाइम में। तो मेरे साथ भी ऐसा ही हो रहा था पिछले 5-6 दिनों से, जिसकी वजह से मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान थी और वीडियोज़ बिल्कुल अपलोड नहीं कर पा रही थी। फिर फाइनली मैंने एक ट्राई किया और वीडियोज़ अच्छे से अपलोड हो गई और मेरी वीडियोज़ में वॉइस भी आने लगी। तो ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि लास्ट टाइम यूट्यूब में कोई अपडेट आया था जिसे हमने गलती से अपडेट कर लिया है, जिसकी वजह से ये ग्लिच आ रहा है। तो टेंशन नहीं लेनी है, अभी जो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगी बस वो फॉलो करना है, मेरी वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और यहाँ देखिए, जब भी हम लोग गैलरी में वीडियोस चला रहे हैं तो उसमें आवाज़ आ रही है, या इंस्टाग्राम पे वीडियोस डाल रहे हैं तो उसमें आवाज़ आ रही है, बट बस यूट्यूब में नहीं आ रहा है। तो हमें करना क्या है, हमें बस करना ये है कि सबसे पहले हमें जाना है यूट्यूब में जाने के बाद जो हमारा प्लस आइकॉन होता है, ये देखिए, उसके बाद हमें प्लस आइकॉन पे जाना है। जो भी हमें वीडियो डालनी है वो वीडियो सेलेक्ट करना है और वीडियो जैसे ही सेलेक्ट करेंगे सारी डिटेल्स आपको, थंबनेल, टाइटल, डिस्क्रिप्शन वगैरह जो भी है वो सब आपको डालना है। टाइमिंग वगैरह जो भी आप डालते हैं डिटेल्स, जैसे वीडियोस अपलोड करते हैं वही करना और सेम वीडियो को अपलोड कर देना है। जैसे ही आपकी वीडियो अपलोड हो जाएगी, आप जब यूट्यूब पे उसको प्ले करेंगे तो आपकी सेम वॉइस आएगी और जो भी आपका वॉइस ओवर है वो आ जाएगा। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको बस इसी तरीके से आराम से वीडियो अपलोड कर देना है। तो आप लोगों को अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो तब तक के लिए बाय।